दीक्षा क्लिनिक में स्वागत है आपका है। नए नए वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें एवं बेल आइकन घंटी अवश्य बजाएं। आपको नमन, आप सदैव निरोग रहे। हेलो दोस्तों, नमस्कार। मैं दीक्षा क्लिनिक डॉक्टर अमरपाल राठौर आज आपको क्लियर कफ सिरप के फायदे के बारे में बताएंगे। दोस्तों, अगर आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दे, क्योंकि जब हमारा नया वीडियो आए तो सबसे पहले आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। दोस्तों, क्लियर कफ सिरप यह दवा मुख्य रूप से ब्रोंकाइटिस, अस्थमा, श्वसन पथ के संक्रमण के कारण सीने में जमाव, सामान्य सर्दी, गले में खराश, नाक बंद होना जैसे विभिन्न प्रकार के एलर्जी के लक्षणों का इलाज करने के लिए उपयोग किया जाता है। और गले में इन्फेक्शन होने पर भी बलगम वाली खांसी हो सकती है। अगर समय पर इस खांसी का इलाज न किया जाए तो इसकी वजह से कई तरह की बीमारियां हो सकती हैं। जो लोग खांसी से परेशान हो गए हो, उनकी खांसी ठीक ना हो रही हो, कितनी भी पुरानी खांसी हो, कुकर खांसी, काली खांसी, बलगम खांसी, एलर्जी वाली खांसी में क्लियर कफ सिरप पीने से खांसी को जड़ से समाप्त करता है। क्लियर कफ सिरप फेफड़ों को सफाई करके ऑक्सीजन को बढ़ाता है और फेफड़ों को स्वस्थ बनाता है, जिससे होने वाले आपकी फेफड़ों की बीमारी को रोकने से बचाता है। क्लियर कफ सिरप एक आयुर्वेदिक सिरप है। इसमें मुलेठी, काकड़ा सिंगी, सोमलता, पोखर मूल, अडूसा, कुलंजन, कटकारी, बहरा, हल्दी, पीपली, इला, दालचीनी आदि जड़ी बूटियों से बनाया गया है। क्लियर कफ सिरप शुगर, डायबिटीज के पेशेंट भी पी सकते हैं, क्योंकि यह सिर्फ शुगर फ्री होता है। यह आपको फेफड़ों को स्वस्थ बनाता है। क्लियर कफ सिरप एलेक्सर ऑर्गेनिक्स प्राइवेट कंपनी ने बनाया है। इसका रेट 149 रुपए 80 पैसे है। क्लियर कफ सिरप विभिन्न स्थितियों की रोकथाम और उपचार के लिए उपयोग होता है। यह निम्न के लिए तय है। 1. एलर्जी के लक्षणों से आराम पाने के लिए उपयोग किया जाता है। 2. सामान्य जुकाम के मामलों में आराम देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। 3. खांसी का प्रबंधन करने के लिए उपयोग किया जाता है। 4. भरी हुई नाक के मामले में आराम देने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। 5. इन सभी लक्षणों के अलावा क्लियर कफ सिरप श्वसन पथ के संक्रमण, अस्थमा और ब्रोंकाइटिस जैसी स्थितियों के इलाज के लिए भी प्रयोग किया जाता है। 6. यह बलगम के म्यूकोपॉलीसेकेराइड तंतुओं को तोड़ता है और बलगम को पतला और ढीला बनाता है, जिससे खांसी को दूर करना आसान हो जाता है। 7. क्लियर कफ सिरप ब्रोंकियल स्राव को बढ़ाने में मदद करता है। यह चिपचिपाहट को कम करता है और खांसी के माध्यम से बलगम को हटाता है। टेराबुटालीन ब्रोंकोडायलेटर का काम करता है। 7. यह वायुमार्ग में मांसपेशियों को आराम करने में मदद करता है और आसान सांस लेने में सुविधा देता है। 8. क्लियर कफ सिरप बच्चों को बार बार खांसी होने और सर्दी को बचाने में बहुत ही फायदेमंद है। 9. क्लियर कफ सिरप जो लोग बड़े बुजुर्ग हैं, उनकी यह खांसी में बहुत लाभकारी है। अगर उनको सूखी खांसी है तो जड़ से समाप्त करता है। अगर उनको बलगम खांसी है तो फेफड़ों की सफाई करके बलगम को बाहर निकालता है और खांसी को जड़ से समाप्त करता है। 10. क्लियर कफ सिरप यह फेफड़ों को स्वस्थ बनाकर फेफड़ों को ऑक्सीजन पहुंचाता है और चलने फिरने पर सांस नहीं फूलती है, और यह सांस की बीमारी में बहुत लाभकारी है। 11. क्लियर कफ सिरप फेफड़ों में होने वाले दाग, धब्बे और टीबी के शिकायत को खत्म करता है। 12. जिन लोगों को बार बार नजला, जुकाम, सर्दी होती रहती है, उन लोगों के लिए क्लियर कफ सिरप बहुत ही फायदेमंद है। 13. क्लियर कफ सिरप गर्भावस्था में भी इस्तेमाल किया जा सकता है। इसका कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है, क्योंकि यह आयुर्वेदिक सिरप है। 14. जिन लोगों को घुटन महसूस होती रहती है, उनके लिए यह क्लियर कफ सिरप बहुत ही लाभकारी है। यह फेफड़ों में ताजगी लाता है और श्वसन नली को स्वस्थ बनाकर सांस लेने में कोई दिक्कत नहीं होती है, क्योंकि इसे पीने से सांस लेने में कोई परेशानी नहीं होती है। 15. जो व्यक्ति बीड़ी सिगरेट पीते हैं, उन लोगों के फेफड़ों में गंदगी इकट्ठी हो जाती है। यह सिर्फ पीने से उस गंदगी को हटाकर फेफड़ों को साफ बनाता है। 16. सूखी खांसी करते समय व्यक्ति के खांसते खांसते पूरे पेट में और पसलियों में दर्द होने लगता है, लेकिन यह क्लियर कफ सिरप अपनाकर सूखी खांसी को दूर किया जा सकता है। 17. क्लियर कफ सिरप यह गले में सूजन और जीभ में सूजन और गले के दर्द को ठीक करने में बहुत लाभकारी है। 18. जिन लोगों के गले की आवाज बैठ जाती है, उन्हें क्लियर कफ सिरप पीने से बहुत ही फायदा होता है। यह सिर्फ गुनगुने पानी से पीने से गले की सफाई करता है, जिससे गले से आवाज साफ सुथरी आने लगती है। 19. क्लियर कफ सिरप पीने से सीने में आने वाली साए साए की आवाज को ठीक करता है एवं घबराहट को दूर करता है। 20. यह सर्दी, इन्फ्लुएंजा, जुकाम, नजला, खांसी, पसली चलना, गले में सूजन, गला बैठना, सांस फूलना और एलर्जी वाली खांसी को ठीक करता है।
क्लियर कफ सिरप खरीदने या मंगाने के लिए संपर्क करें दीक्षा क्लिनिक, डॉक्टर अमरपाल राठौर, मोबाइल नंबर 9956202058, व्हाट्सएप नंबर 9005059104।